देखिए फ्रेंड, यहाँ मैं बना रही हूँ दाल की मंगौड़ी। इसमें मैंने प्याज कट के करके डाल लिए। अब डाल रही हूँ इसमें धनिया, हरा धनिया कट करके डाल लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा बेसन। ये रखिए हमारी दाल। जो हम डाल रहे हैं इसमें दाल थोड़ी सी बनाएंगे तो थोड़ी दाल डालेंगे। दाल डाल दी है इसमें। हमारी दाल डल चुकी है इसमें। अब डालेंगे इसमें हम बेसन, क्योंकि बेसन से अच्छा लेस आता है। तो ये हमारे बेसन है, इसमें हम बेसन ऐड करेंगे 1 चम्मच के करीब। ये मैंने बेसन ऐड किया है। थोड़ा सा और डाल देते हैं, इससे अच्छा लेस आता है। इसमें लगा रही है थोड़ी सी हींग, डालेंगे थोड़ी सी हींग, इसको खोल के इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। पहले नमक स्वाद के अनुसार और कम ज़्यादा जैसा खट्टा हो। देखिए इसमें थोड़ी सी डालेंगे हींग, थोड़ी सी हींग डल गई हमारी इसमें। अपने डालेंगे इसमें थोड़ी सी लाल मिर्ची, क्योंकि बच्चे नहीं खाते हैं तो ज़रा सी लाल मिर्ची, थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल रही और डालें। इसमें डालेंगे नमक, नमक तो बाद में भी डल जाए, कम ज़्यादा हम करेंगे ये तो बस। और कुछ थोड़ा सा कस्तूरी मेथी, थोड़ा सा धनिया और डाल देते हैं। इसमें डालेंगे हम गरम मसाला, इससे खुशबू अच्छी आएगी। ये हमारा गरम मसाला डल चुका है। अब इसको मैं हाथ से मिक्स करूँगी। इसमें हरी मटर भी डाल सकते हैं, खड़ी मत डालना, नहीं तो फिर जल जाओगे, फिर कमेंट करोगे यार गलत टिप्स बताई है। तो अपन इसमें हरी मटर डालेंगे, वो भी कूट के दरदरा करके वो डाल सकेंगे, जिससे टेस्ट अच्छा आ जाएगा। ठीक है, तो चलते हैं फिर बनाएंगे। बस इसको मिक्स करके और बस गरम गरम मंगौड़ी सिकेगी हमारी, तो आपको दिखाएंगे हम। इसको मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद गैस चला के दिया बत्ती भी कर देती हूँ। उसके बाद करेंगे, क्योंकि शाम का समय है, ऐसे डायरेक्ट बनाना और संध्या टाइम है, तो सबसे पहले इसको मिक्स करेंगे, बाद में पहले दिया बत्ती कर देते हैं। ठीक है, तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना, क्योंकि शाम का समय है, दिया बत्ती सबसे पहले ज़रूरी है, वो कर देते हैं। और तो तुलसी दिवस इतना अच्छा दिन है, फिर उसके बाद जी पर बनाएंगे, बना के भगवान जी को लगाएंगे भोग, तो वो आपको दिखाएंगे। ठीक है, बाय बाय। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर बिल्कुल करना और चैनल सब्सक्राइब। तो आप देख सकते हैं हमारी बस आज की ये नई रेसिपी है। और इसको जब ये
फिनिश हो जाए। वैसे तो फिनिश हो जाएगी, नहीं होगी फिनिश तो आप इसमें एक चीज़ और बना सकते हैं, इसकी सब्ज़ी बनाना। सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है, इसकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। हमारे यहाँ तो हमें तो बहुत पसंद है, हमारे यहाँ बनाई भी जाती है मायके साइड इसकी सब्ज़ी। जब जी खप जाती थी, जो रात की बचती थी तो सुबह मम्मी इसकी सब्ज़ी बना देती थी। तो वो सब्ज़ी पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ बहुत टेस्टी लगती थी वो सब्ज़ी। तो आज भी उसका टेस्ट याद है। तो अब बनाते हैं, बचेगी तो सब्ज़ी की रेसिपी फिर भी दिखाएंगे आपको, ठीक है। तो दोनों चीज़ें हो जाएंगी आपके साथ शेयर हमारी, सब्ज़ी भी होगी और ये और उसमें फेस इसलिए नहीं दिखा रही हूँ मैं अपना, क्योंकि अब मैं ऐसे ही वीडियो बनाऊँगी, फेस नहीं दिखाऊँगी अपना, क्योंकि फेस पे बहुत लोग जुड़े हैं और काफ़ी लोग कमेंट करते हैं रिलेशन वाले कि क्या करती हो, ताना भी मारते हैं। इस वजह से मैं ऐसी वीडियो डालूँगी, फेस नहीं दिखाऊँगी अपना, ठीक है। तो बनाने के बाद फिर मिल रहा दिया बत्ती का समय हो गया। बाय बाय। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना और चैनल सब्सक्राइब, नए हो तो भी और पुराने हो तो आप लोगों से कहना ही नहीं पड़ेगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिलहाल बनाते हैं, पहले दिया बत्ती करेंगे, फिर बनाएंगे, फिर भोग लगाएंगे भगवान जी के, तब फिर आपको दिखाएंगे। और इधर चटनी भी पीस लेते हैं। तो फिर बाय बाय।